अगर आपको अपने शरीर को गर्म रखना है, थायराइड से छुटकारा पाना है और वेट को मैनेज करना है वो भी बैठकर, तो आपने करना है सूर्य मुद्रा का अभ्यास। अपनी रिंग फिंगर की टिप को अपने थंब के बेस पे लगा दें, थंब को उसके ऊपर सॉफ्टली फोल्ड करें, बाकी तीनों उंगलियां सीधी और इसे अपने घुटनों पे रख के रोज 15 मिनट का अभ्यास आंखें बंद करके करेंगे। यदि आप ऐसा करते हैं तो थायराइड आपका ठीक होने लगेगा, वेट लॉस में मदद मिलेगी, ठंड नहीं आपको लगेगी और पाचन आपका दुरुस्त हो जाएगा।